तो हेलो गाइस, ये है मेरा पहला अनबॉक्सिंग वीडियो। ये मैं ले चुका हूँ हाइडर 10 मैकेनिकल कीबोर्ड आरजीबी वाला पूरा। ये देख सकते हैं, मैंने ये जो कीबोर्ड है वो फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डे सेल में मैंने परचेज़ किया था। तो चलिए पहले देखते हैं इसका अनबॉक्सिंग। ये पहले में हमको जो कीबोर्ड मिल जाता है उसको साइड में रखते हैं। ये इसका कुछ कागजात, पर्चियाँ, दलील, रसीद जो भी बोलो। और इसके साथ हमें और कुछ नहीं मिलता। और एक जो है डाटा केबल मिलता है हम लोग को इसके साथ। ये डाटा केबल के साथ अटैच करके भी हम लोग चला सकते हैं। यहाँ जो कागज़ में लिखा हुआ है कौन सी चीज़ से हम लोग आरजीबी कलर चेंज कर सकते हैं, आरजीबी का मोड चेंज करते हैं। तो चलिए पहले आप लोग कीबोर्ड को खोलते हैं। देखिए कितना ही बढ़िया लुक है, सब एकदम पूरा वाइट कलर में, पूरा ग्लॉसी सा लुक मिलता है। यहाँ पीछे आप लोग देख सकते हैं सब हैं। तो चलिए कीबोर्ड को पहले ऑन किया जाता है, देखते हैं कैसे ऑन करने में कैसा लगता है। ओ भाई, क्या ही आरजीबी लाइट है, देख सकते हैं आप लोग। बड़ा ही मस्त सा कीबोर्ड है। बेसिकली आप एक साथ 3 डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं BT1, सेकंड BT2, सेकंड BT3 एंड अभी जो करंट मोड है वो है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ डोंगल की मदद से। और हाँ, BT मतलब ब्लूटूथ है ना। और फंक्शन की के साथ आप Z, X, C और V को प्रेस करके आप लोग स्विच कर सकते हैं डिवाइस में। तो चलिए अब इसका थोड़ा आरजीबी मोड को देखा जाए, कैसा कलर है, कैसा मोड से साउंड इफेक्ट कैसे है, प्रेस करने पर कैसा टैक्टाइल फीड मिलता है, चलिए देखा जाता है। मैंने इसको फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन सेल पर करीबन रात के 12 बजे ऑनलाइन पेमेंट किया था मैंने यूपीआई से। तो मेरे को ये करीबन 1450 के आसपास मिला। आप भी चेकआउट कर सकते हैं इसको दिवाली सेल पर। इसको बहुत ही अच्छा ऑफर देखने मिलेगा मेरे हिसाब से। और इसका रेगुलर प्राइस चलता है 2600 के आसपास। तो आप ऑफर में चेक करिएगा नीचे के दिए हुए लिंक्स। वीडियो अच्छा लगा तो भाई लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और ज़रूर करिएगा, सपोर्ट बनाए रखिएगा।